तो फ्रेंड गाड़ी है Hyundai वर्ना डीजल, और गाड़ी में जो प्रॉब्लम है वो इंजन हंटिंग की प्रॉब्लम है और नॉइज आ रही है टाइमिंग की साइड में से। तो हम इसका जो काम करने वाले हैं, इसके इंजेक्टर बाहर निकालेंगे और इसके रोकर और टाइमिंग किट चेंज करेंगे। और एक इंजेक्टर में प्रॉब्लम है, वो इंजेक्टर को रिपेयरिंग कराएंगे और इंशाल्लाह हमारी गाड़ी एकदम परफेक्ट ओके की रिपोर्ट हो जाएगी। और इसका EGR, इंटक मैनिफोल्ड, सभी एयर की चीज़ें क्लीनिंग करनी है बहुत अच्छी तरीके से। बहुत ज़्यादा कार्बन है जो एयर में प्रॉब्लम आ रही है हमारी, ये देख सकते हो पूरा आज लो गाड़ी का साफ़ ही नहीं हुआ है, ये बहुत ज़्यादा कचरा है और बड़ी केयरफुल से साफ़ करनी है। कोई भी वाल के अंदर जाना नहीं है कचरा, वाल के अंदर चला गया तो मिसिंग बन जाएगी गाड़ी के अंदर। तो सभी चीज़ों को साफ़ करके और फिटिंग करेंगे। और इसकी पानी की एल्बो भी चेंज करेंगे, एक वाल इसमें न्यू लगाएंगे। तो ये सारा सामान हमने जैनमन होंडाई का मंगाया है। तो टोटली सामान सारा जैनमन होंडाई का है और वाल भी मंगा लिया है, टेम्परेचर वाल। तो ये फिटिंग करेंगे। बुलेट भी मंगाई है हमने, इसकी चेन भी मंगाई है, दोनों सारे पैड मंगाए हैं जैनमन होंडाई के। सिर्फ 3 बुलेट जो हैं वो होंडाई की नहीं है, क्यों मिली नहीं थी ये। बाकी जो जैनमन सामान है ये वाल हमने फिटिंग कर दिया है। EGR भी हमने इसका फिटिंग कर दिया है क्लीनिंग करके। और ये हमारी एल्बो आ गई, तो इसे भी फिटिंग कर देते हैं। बाकी चलते हैं फिर टाइमिंग की साइड। तो ये हमने रोकर बुलेट इसमें फिटिंग कर दी है, ये है इसकी पुरानी बुलेट। ये आ गई हमारी केम। तो सभी बोल्ट लगाएंगे अच्छी तरीके से और ये हमने टाइमिंग इंस्टॉल कर दी है इसकी। तो ये है इसकी टेपिट कवर की चारों सील और एक है टेपिट कवर की पैकिंग, लगभग 2000 रुपये की कॉस्ट पैकिंग की है। और सीले हैं। इंजन हमारा स्टार्ट हो चुका है, परफेक्ट एकदम ओके की रिपोर्ट, कोई मसला नहीं। ये देख सकते हो बिल्कुल टन टनाटन है, कोई वाइब्रेशन नहीं, कोई नॉइज नहीं, एकदम साइलेंट इंजन, नई गाड़ी जैसा मुकाबले का इंजन। तो गाड़ी में पहले बहुत कंपन थी, बहुत हंटिंग थी और साउंड बहुत ज़्यादा था। तो एकदम बेहतरीन हो गई है। पैसे तो लगे हैं पर गाड़ी एकदम माशाल्लाह ओके की रिपोर्ट परफेक्ट हो गई है। ऑटोमेटिक गाड़ी है ये, वरना ऑटोमेटिक में थोड़ा सा RPM पे भी ज़्यादा गियर लेती है तो ज़्यादा नॉइज आती है। तो ये गाड़ी लगभग हमने तैयार कर दी है, चलते हैं इसके ट्राई लेने। तो गाड़ी एकदम मज़ा आ गया भाई। थोड़ी सी नॉइज है, वो टायरों की नॉइज है, क्यों अलॉय व्हील लगे हुए हैं गाड़ी के बहुत बड़े बड़े। तो गाड़ी एकदम इंशाल्लाह